अज असी थोड़ी मुलाकात करवाउण जा रहे हाँ एक ईमानदार ते उच्ची सुची शख्सियत दे मालिक सरदार फौजा सिंह जी नाल। सरदार फौजा सिंह ने 1984 दे विच पंजाब पुलिस दे विच एक सिपाही दे तौर ते नौकरी जॉइन कीती अते सन 2020 दे विच एक इंस्पैक्टर दे तौर ते रिटायर होए। उन्हां अपनी नौकरी बहुत ही ईमानदारी नाल कीती। उन्हां ने अपनी नौकरी दौरान पंजाब पुलिस दी सेवा बेहद ईमानदारी नाल कीती। सरदार फौजा सिंह जी बहुत उच्ची ते सुची शख्सियत दे मालिक ने। पंजाब पुलिस तों रिटायर होण तों बाद सरदार फौजा सिंह जी ने आम आदमी पार्टी नूं जॉइन कीता। सरदार फौजा सिंह जी केजरीवाल दी सोच नूं अग्गे वधाउंदे होइआं पार्टी दे विच खूब जोर शोर नाल मेहनत नाल काम कर रहे ने। आओ करदे हां गलबात सरदार फौजा सिंह जी दे नाल। दर्शको पंजाब प्लस चैनल ते तुहाडा स्वागत है। अज असीं तुहानूं मिलाउण जा रहे ने उस शख्सियत दे नाल जिन्हें अपनी सारी जिंदगी सेवा कीती पुलिस डिपार्टमेंट दे विच और हुण अपनी सेवावां जिहड़ियां आ पार्टी नूं देण दे लई तत्पर ने। साडी मुराद है फौजा सिंह जी दे नाल। सर तुहाडा स्वागत है साडे स्पैशल शो च। ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ। ਪੰਜਾਬ ਚੈਨਲ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ, ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ ਜੇ ਵੇਖ ਰਿਹਾ ਸਭ ਨੂੰ। ਖੁਸ਼ ਨਸੀਬ ਹੋਣ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸਮਾਂ ਮਿਲਿਆ ਕੋਈ ਭਲਾ ਕਰਮ ਕਰਨ ਦਾ, ਅਤੇ ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰ। ਫੌਜਾ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਕੀਮਤੀ ਸਾਲ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ। 1984 ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਜਿਹੜੀ ਸੇਵਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹੈਗੀ ਆ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ 30 ਸਾਲ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲੰਬਾ ਸਫ਼ਰ ਤੁਸੀਂ ਪੁਲਿਸ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ 'ਚ ਕੱਟਿਆ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਕਿ ਅੱਜ ਜੋ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹੰਢਾਏ, ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸੇਵਾ ਮਹਿਕਮੇ 'ਚ ਕੀਤੀ ਔਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਆਪਦੇ ਆਪ ਨੂੰ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਰੱਖ ਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੀ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੀ ਅਗਿਆਈ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਅਖਿਆਈਆਂ ਨੂੰ ਝੱਲ ਕੇ ਆਪਣੀ ਸੇਵਾ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਨਿਰੰਤਰ ਜਾਰੀ ਰੱਖੀ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ? 1984 ਤੋਂ ਬਤੌਰ ਸਿਪਾਹੀ ਭਰਤੀ ਕਰਕੇ 2020 ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਟਾਇਰ ਹੋਇਆ ਜੀ ਬਤੌਰ ਇੰਸਪੈਕਟਰ। ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਸੀਗੀਆਂ 1984 ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਆਤੰਕਵਾਦ ਵੀ ਆਇਆ ਸੀ, ਅੱਤਵਾਦ ਦੇ ਵੀ ਮਾੜੇ ਦਿਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਨਾਲ ਨੌਕਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮੁਸ਼ਕਲਾਂ ਵੀ ਬਹੁਤ ਆਈਆਂ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਮਾਨ ਨਾ ਗਿਰਿਆ ਜਾਵੇ, ਕਦੇ ਵੀ ਆਪਣੀ ਸਟੇਟਸ ਆਪਣੇ ਮਾਂ ਬਾਪ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖਿਆ। ਜਦੋਂ ਘਰੋਂ ਨੌਕਰੀ ਲਈ ਚੱਲੇ ਸੀ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਬਾਪ ਸਰਦਾਰ ਕਰਤਾਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਇਹੀ ਸਿੱਖਿਆ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਕਿ ਬੇਟਾ ਤੂੰ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਅਗਰ ਕੋਈ ਸਮੱਸਿਆ ਹੋਵੇ, ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਤੰਗੀ ਫੰਗੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਘਰੋਂ ਲੈ ਜਾਈਂ, ਕੋਈ ਅਜਿਹਾ ਕਰਮ ਨਾ ਕਰੀ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਬਦਨਾਮੀ ਹੋਵੇ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਵਚਨ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਵੀ ਯਾਦ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਖਰਾ ਉਤਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕਰਦਾ ਵੀ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਇੱਛਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਸਮਾਜ ਲਈ ਚੰਗਾ ਕਰਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਾਕੀ ਹੈ ਕੋਈ ਚੰਗੇ ਕਰਮ ਕੀਤੇ ਜਾਣ, ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿਆਸਤ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਸਮਾਜ ਦੀ ਭਲਾਈ ਲਈ ਜੋ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਸਰ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਦੇਖਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਦੀ ਲਾਈਫ ਆ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਸੀਡੇਟਿਵ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਲੋਕ ਉਹਦੇ 'ਚ ਘਰੇ ਬੈਠੇ ਉੱਭ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵਧੀਆ ਰਾਹ ਚੁਣਿਆ ਜਿਹਦੇ 'ਚ ਤੁਹਾਡੀ ਐਨਰਜੀ ਲੈਵਲ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਜਿੱਦਾਂ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਸੀਗੇ ਉਦੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਨਿਖਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ ਨਵੀਆਂ ਨਵੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਬੀਂਗ ਏ ਰਾਈਟਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰਾਈਟਿੰਗ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਕਰਦੇ ਹੋ ਔਰ ਆਪਣੇ ਪੈਸ਼ਨ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੀਬਰ ਬਣਾ ਲਿਆ, ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ? ਇਹ ਉਤਸ਼ਾਹ ਹੈ ਜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ। ਜੇ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਡੀਮੋਲਾਈਜ਼ ਕਰ ਲੈਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹੋ ਜਿਹਾ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਅਤੇ ਮੇਰਾ ਇਹੀ ਸ਼ੌਂਕ ਸੀ ਕਿ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਚੰਗੀ ਪਾਰਟੀ ਜੁਆਇਨ ਕਰੀਏ। ਬਾਕੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੇਖੀਆਂ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ 1965 ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਹੈ, ਅਤੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਜ਼ਬਾ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸੀ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਹੋਂਦ ਵਿੱਚ ਆਈ ਸੀ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਮਨ ਬਣ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਕਿ ਆਪਾਂ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੁਆਇਨ ਹੋਵਾਂਗੇ। ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸੋਚ ਅੱਛੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵੀ ਅੱਛੀ, ਉੱਥੋਂ ਜੱਜਮੈਂਟ ਜਾਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਸਕਦੇ ਆਪਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ IRS ਇਨਕਮ ਟੈਕਸ ਦਾ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਕਰਪਸ਼ਨ ਕਰਨੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਪੈਸੇ ਬਹੁਤ ਹੈ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹ ਨੌਕਰੀ ਛੱਡ ਕੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਵਿੱਚ ਪੈਰ ਧਰਿਆ, ਕਾਮਯਾਬੀ ਮਿਲੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਮਨ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣਾ ਇੰਨਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਵਧੀਆ ਇੱਕ ਗਜਟਡ ਅਫਸਰ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਛੱਡ ਕੇ ਇਸ ਪਾਸੇ ਆ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਫਟਰ ਰਿਟਾਇਰਮੈਂਟ ਇਸ ਪਾਸੇ ਆਏ ਹਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੋਚ 'ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਉਮੀਦ ਹੈ ਵੀ ਖਰੇ ਉਤਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ, ਕਦੇ ਵੀ ਅਜਿਹਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮੀ ਹੋਵੇ। ਸਟੱਡੀ ਦਾ ਲੈਵਲ ਬੜਾ ਉੱਚਾ ਚੱਕਤਾ, ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਸਰਕਾਰੀ ਸਟੱਡੀ ਦਾ। ਨੋ ਡਾਊਟ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਕਸ਼ੇ ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਚੱਲਦੇ ਹੋਏ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਵੀ ਅੱਗੇ ਨਾਲੋਂ ਕਾਫੀ ਵਧੀਆ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਦਾ ਕੀਤਾ। ਕੀ ਸੋਚਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਆਪ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਇੱਕ ਐਸੀ ਇਨਕਲਾਬ ਆਏਗਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਲੋਕ ਆ ਉਹ ਵੀ ਹੁਣ ਜਿੱਦਾਂ ਦਿੱਲੀ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕਰਦੇ ਆ ਸਰਕਾਰੀ ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ? ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਸਕੂਲ ਆ ਉਹ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਉੱਥੇ ਅਮੀਰ ਗਰੀਬ ਦੇ ਬੱਚੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆ, ਬਰਾਬਰਤਾ ਹੈ।
जिहड़ी पंजाब दे विच स्कूल है बाहरों रंग करन नाल टीचरां दे पढ़ाउण दी समर्था नहीं वध जांदी। मैं एक लेख लिखिया सी उहदे च इह गल लिखी सी कि स्कूल नूं बाहरों रंग कराउण नाल टीचरां दी समर्था नहीं वध जांदी जिहड़े अंदर बैठे है। उस तरह असीं करदे आ ड्रामे, जे सच्ची मुची कोई भला करना ना तां पहलां इह जिहड़े नजायज खाते राजनीतिक लोकां दे उह घट कर लैण, क्योंकि एक दिहाड़ीदार एक रिक्शा चालक वह भी इस देश का वासी है, एक बच्चा जिहड़ा पढ़ता है उहदा भविख है, उहनूं बचपन च यही चाहिए स्कूल चंगा चाहिए, सिक्ख्या चाहिए है, सेहत सहूलतां चंगी चाहिए, वो सारिया पैसे नाल दित्तियां जांदियां। इस करके गरीब की जिंदगी जिहड़ी है वो बड़ी कठिन है। तो जिहड़ी स्कूलों वाली गल है, एक मैं बचपन की याद मैनूं आ गई कि जदों किसी अमीर बच्चे अमीर घर का बच्चा पढ़ता सी उसे स्कूल सरकारी उत्थे ही गरीब घर दे असीं भी पढ़ते हुंदे सी तो बड़ी सांझ पैदा हो जाती थी। जदों कितें वड्डे घर का कितें फैक्ट्री लाउंदा सी ना तो की करदा सी, यार तैनूं नौकरी नहीं मिली तू मेरी फैक्ट्री च आ जा, मैं तैनूं मैनेजर बना दूंगा, तैनूं सहायक रख लूँगा, तैनूं किसी काम दूंगा। वो बड़ा कंबीनेशन सी अमीर गरीब का, क्योंकि जो कट्ठे पढ़ते सी तो फिर वो रुजगार भी इकट्ठा कर लेंदे सी, तो वो विश्वास इन्ना हुंदा सी जो जिहड़ा सरमाएदार जा सीगा पूंजीपति लोग वो विश्वास भी इन्ना करते सी कि जिहड़ियां फैक्ट्रियां सी उन्हां दियां उन्हां दे साथी चलाउंदे सी। हुण असीं शुरुआत ही साडी इत्थों हुंदी है कि स्कूल जी इंग्लिश मीडियम है, वड्डे स्कूलों का डलहौजी पढ़नगे, कि साडे स्कूलों च तां बैंच भी नहीं है, जिथे कई बार मास्टर बार्डर जिवें साडा इलाका गुरूवर साहिब बार्डर पट्टी है उत्थे कोई स्कूल नहीं है, स्मार्ट स्कूल नहीं है। जदों बाकी इधर बठिंडा जलंधर अमृतसर संगरूर पटियाला स्मार्ट स्कूल बन सकते हैं तो गुरूवर साहिब जलालाबाद एरिए क्यों नहीं बन सकते। ये राजनीतिक लीडरां दी जिहड़ी सोच है वह इत्थे इत्थे ही खड़ी है कि अगर ये लोग पढ़ जाएंगे तो फिर साडे बराबर इलैक्शन लड़नगे। ये चाहते हैं जिस तरह एक बड़ा सियासतदान है बजुर्ग मैं ना नहीं लेना, वो ये कहते होंगे किसी जट ने कहता भी इस तरह करके जी आप स्कूलों बच्चे टीचरों ला दी क्योंकि बेचारे रोज़ हड़ताल करते, वो कहता तैनू नहीं पता यार जे आप टीचर ला देते गरीबों के जवाक पढ़ जाएंगे तो सीरी पाली कौन लगेगा। साढ़े सियासतदाना की सोच इतों शुरू होंगी है तो असी तो उन्होंने अपने रब मानते हैं कि वो लोग पता नहीं देश का भला करे, सोच उन्हों की शुद्ध नहीं है, वो यही सोचते हैं कि जे गरीबों के बच्चे पढ़ गए तो नौकरियां लग जाएंगे, स्टैंडर्ड अप हो जाएगा, साडा सीरी पाली कौन लगेगा। ये अजे तक भी इन्हों की यही सोच है कि लोगों को सीरी पाली रखा जाए, इन्होंने उपर ना उठन दिता जाए, तो इस करके स्कूलों चवेतकरा पढ़ाई लिखाई चवेतकरा जो अड्ड अड पढ़ने तो उन्हों की सोच दूजी होनी है, जो महंगे स्कूलों वाले जो गरीब ने गरीबों की सोच रह जानी। इस करके वितकरा पाने वाले राजनीतिक लीडर ही हैं, इस करके जदों तक के पुराने जिहड़े ओल्ड है ये पासे नहीं होंदे, नौजवान नवीं जनरेशन के हाथ में कमांड नहीं आउंदी तां ये मसले हल होने वाले नहीं है। मेरी अपनी निजी सोच है भी ये पासे कर दे, जदों गड्डी डिस्पोज ऑफ हो जाती है सानू रिटायर करते हैं ना 55 साल तो यह क्यों नहीं रिटायर होंगे, ये 100-100 साल के भी राजनीति तुरे फिरते हैं। इस करके इन्हों भी साढ़े जिस तरह हम नवे MLA बने ना लवेंगे तो ठीक नहीं, 22 साल का बनया 5 साल MLA रह गया 27 साल हो गए तो उम्र भर पेंशन लगेगा क्यों, 58 साल तक कम करे हथ दस्ती कम कार करके अपनी रोटी खावे तो जदों 58 साल तो बाद जी 5 साल की जिंदगी बनती वह पेंशन मिले। ये थोड़ा कि एक बार MLA एक पेंशन दूजी बारी दूजी पेंशन पेंशन तो पेंशन की वो ज़्यादा सुपीरियर है, भारत के सिटीजन तो सारे ही है, भारत के नागरिक आप सारे हैं, देखो असी रोटी किन्नी औखी खा रहे हैं और उन्होंने लोगों का जीवन स्तर कि उच्चा, गड्डिया सरकारी सहूलत ए सी कमरे च बैठे आ पढ़े लिखे पढ़े पढ़िया लिखा तो अनपढ़ राज करते हैं। चलो ठीक है पढ़ाई लिखाई जो लोकतंत्र ये है कि उन्होंने पढ़ाई लिखाई रख देंगे तो फिर घट पढ़े लिखे तो लोकतंत्र चुने नहीं जा सकते, पर चुने नहीं जा सकते तो घट्टो घट्ट यह तो कह कि अपना स्टैंडर्ड तो यार बराबर हो गए जो लोगों की जी हैगी सिस्टम तो अपना कि फर्क है जमीन आसमान का फर्क है, एक बंदे को रोटी नहीं जुड़ती दो टाइम की तो इन्हों के तुसी देख लो किन्ने किन्ने नजायज खर्चे ने। इस करके गुजारिश है कि यंग सारे को बेनती कि जो नौजवान बच्चे है राजनीति में आओ एवें अपना मुल्क छड़ के बाहर ना भजे जाओ, उत्थे कुछ नहीं रखे उत्थे भी मेहनत करनी पैंदी, वो इत्थे ही मेहनत करो देश नूं बर्बादी होने तो बचा लो, मेरी तो बेनती। दशको असीं बने हुए हाँ फौजा सिंह जी दे नाल, हुण असीं चाहवांगे सर जिस तरीके नाल तुसीं बड़ा वधिया लिखदे हो ते इक साढ़े दर्शकां नाल पोएम भी साझी कीती है। पोएम तो छोटी जी है जी, ये तो मेरी अपनी सोच है कि इंसान की जी जात बंदा असी धर्म बनाए सारे, मैं वैसे मानता नहीं किसी धर्म को भी, मैं लिखा कि बंदा मैं इको हाँ ना मेरे चार, बंदा मैं इको हाँ ना मेरे चार, सारे धर्मां का करदा हाँ सत्कार, फौजा सिंह तो हाँ सिंह सरदार, फैज मुहम्मद तो हाँ अल्लाह का यार, फकीर चंद तो हाँ राम का पुजारी,
ते फास्टर मसीह तो हाँ यीशु दा प्यार बंदा मैं इको हाँ ना मेरे चार ये मेरी कल्पना है कि जिहड़ा इंसान है इहदी जात बंदा कोई इहदा धर्म नहीं धर्मां वाले ने तो अज तक सानू पाड़ा ही पाया जिन्नियां लड़ाई झगड़े धर्मां दे नां ते हुंदे ने इस करके मैं धर्म च विश्वास नहीं रखता मैं मनुखता विच विश्वास रखता मेरे नाल गलबात कर रहा मेरे लिए तुसीं रब हो ते ओह बाकी विश्वास नहीं करता जिहड़े मैं ना अड अड रख के कह रहा कि बंदा मैं इको ना मेरे चार है मेरी कोशिश है कोई समझ ही जाए कि बंदा तो इको है ना चार रख रहा मैं पहरावा बदल लैंदा मनुख की जात बंदा ही है इस करके मनुखता नूं प्यार करना चाहिए धर्मां नूं नहीं करना चाहिए धर्म तो लोगों के बनाए हुए दर्शको फौजा सिंह जी के नंबर नीचे चल रहे हैं गुरु हर साहिब के एरिए दे विच पर सारे पंजाब दे विच जो भी लोग जुड़ना चाहते हुण कोई रिटायर्ड ऑफिसर भी साढ़े चैनल के माध्यम से प्रोग्राम देख रहे हैं उन्होंने भी दिल करता असं भी गेम चाहिए कई बार उन्होंने क्लिक करने वाला कोई नहीं होंगे तो क्लिकिंग के लिए बैठे ने तुसीं इन्हां दे नाल कंटैक्ट करो अपनी जिंदगी दे विच उही खुशियां लियाओ जिदा हुण अबाउट 60 ईयर्स दे हो चुके हैगे रिटायर है पर तुसीं देख सकते हो एनर्जी लैवल दे जिहड़े पूरे हाई ने और यही एनर्जी लैवल तुहाडे भी हाई हो सकदे जे तुसीं अपनी जिंदगी दे विच पॉजिटिविटी रखो और सच नूं सच कहण दी थोड़ी जिही हिम्मत करो सर तुहाडा बहुत बहुत धन्यवाद सानूं समां देण दे लई सति श्री अकाल जी मेरे एक दोस्त ने मैनूं कहा तुहानूं डर नहीं लगता तुसीं इन्ना लिखदे हो मैं जिंदगी दे सारे शौक पूरे हो गए हुण लोकां लई है जे अगर किसी नूं मैनूं मारन नाल किसी नूं शांति मिलदी तां कोई चक्कर नहीं जे कोई पड़ा हुंदा होवे तां मैनूं मार सकदा सारिआं नूं खुल्ला और मैं चाहुंदा वी डरना नहीं जिहड़ा वी कम करना उहने तड़को के करना चाहीदा सारिआं नूं डरना असीं कदे नहीं मैं कहिंदा कोई देश तों वी कम कर रहा मेरा फेसबुक अकाउंट बंद कर दिता गया कि तुसीं कम्यूनिटी दे स्टैंडर्ड नूं नहीं फॉलो कर रहे मैं फॉलो करदा मैं लिखदा ही आ रही हाँ दो ही गल्लां ने एक तां जिहड़े धर्म दे ठेकेदार ते एक राजनीति दे ठेकेदार इन्हां दे खिलाफ आ कि पंज पंज दस दस वारी जित जांदे आ उत्थे किसे होर नूं मौका ही नहीं दिंदे क्योंकि पूंजीपति लोग ने इन्हां कोल पैसा हुंदा इन्हां दी जित जां चोणां पैसे नाल जितदे आ गरीब आदमी इन्हां दा मुकाबला नहीं कर सकदा इस करके चलो जे साढ़े कोल पैसा नहीं है साढ़े कोल ईमानदार वोटर तां है ना जे सारे कोशिश करिए तां इन्हां तों कड़ा छुट सकदा भ्रिश्ट राजनीतिक लोकां तों ते देश दे चंगे दिन आ सकदे चंगा भला दिन आ सकदा कि जदों 100 साल का बंदा भी नहीं छड्डना चाहुंदा ये चौधर हालांकि नौजवान जे जे सरकारी कर्मचारी की उम्र रखी तो उम्र इन्हां दी रखनी चाहिए है कि इस तों बाद इन्हां नूं रिटायर किया जाए पर ना जी ये चौधर छड्ड के कोई राजी नहीं इस करके म्याद हुंदी हर चीज़ की जदों वो सानू रिटायर करते तो यही सोचते ना कि ओवरेज हो गया जी उहदा दिमाग नहीं काम करता होना घट है या दस कमजोर हो गई अखां कमजोर हो गई किसी कारण करके रिटायर करते तो ये नहीं होंगे इन्हां दी उम्र जे 90-95 साल हो गई तो अजे भी कहिंदे ने कि असीं मुख्यमंत्री बनना है असीं प्रधानमंत्री बनना है बिल्कुल गलत है इन्हां दी उम्र इन्हां दी एजुकेशन निर्धारित होनी जरूरी है ठीक है मैं पहला भी दस्सिया कि लोकतंत्र विच जे एजुकेशन मुकर्र होगी तो जिहड़े घट पढ़े लिखे उन्हां नूं मौका नहीं मिलता पर वो अपने सहयोगी पढ़े लिखे रख लैण पर इस तरह नहीं कि वो सारिया सुख सहूलतां अपने लिए लैण गरीबां लई कोई कम ना होवे गरीबां दे लई तां तुहानूं भी पता ही है कि उन्हां नूं रोटी दे लाले आ इह नज़ारे लैंदे दीवे थले नहीं रही आ जे चुण के भेजा तुहानूं तो उन्हां दे हक की गल करो जे हुण आम आदमी पार्टी जिला लैवल ते धरने लाई बैठी है तो मरण वरते बैठा है तो वह चौंती उत्थे की करदे उन्हां दा कोई फर्ज नहीं बणदा फर्ज तां सारे दा बणदा गरीब तां गरीब ही है जिहड़ा गरीब है भावें किसी जाति नाल संबंध रखदा गरीब है तो उहदा भी जे कोई सहूलत है तो गरीब नूं मिलनी चाहिए है इत्थे तां जे जात सिस्टम है जिहनूं क्लास सिस्टम भी किया जाए अधी गरीब है कुछ लोग अधी गरीब ने इहदा मतलब यह नहीं कि उन्हां नूं सरकारी सहूलत ना मिलनी चाहिए है उधर किसी का ध्यान नहीं हुण भी देख रहे जिन्ने जो चल रहा सिस्टम सारा इन्हां दे आपो तापी बनी हुई है हरेक नूं अपनियां सीटां बचाउण लई ते अपना तां मकसद इधर इसे लिए आया कोई मैं कोई लालच दा भुखा नहीं कोई मैं उहदे दा भुखा नहीं तां इक्को मकसद यही लैके आया कि आपां रहिंदी दी जिंदगी च जिन्ना क समां बाकी है कोशिश करिए कि भ्रिश्ट राजनीतिक लोकां तों खेड़ा छुट जाए